दोस्तों नमस्कार। हमारे चैनल पारंपरिक ज्ञान में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आपके लिए घरेलू नुस्खे लेकर आ गया हूं। आज हम फिटकरी के बारे में बताएंगे। फिटकरी किस प्रकार से विभिन्न रोगों पर काम करता है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। दोस्तों ये देखिए, आपका ये नॉर्मल फिटकरी जो दुकान में और पंसारी के यहाँ किराने दुकान में भी मिल जाता है, इसको आप वहाँ से ले सकते हैं। और ये है बतासे जो शक्कर से बनता है, इसको भी आप कोई भी किराने दुकान या फुटकर में ऐसे बेचने वाले के पास मिल जाता है। दोस्तों ये कैसे दवा के रूप में काम करता है मैं आपको डिटेल से बताने जा रहा हूँ। आप वीडियो ध्यान से देखेंगे और आगे वीडियो में फिटकरी को हम कैसे भस्म करके और उसको बना के रखे हैं हम आपको दिखा रहे हैं। दोस्तों ये है फिटकरी को फूला फिटकरी का जो आग में रखने के बाद इस प्रकार से वो भस्म बन जाता है। और इसको हम इस प्रकार से इमाम दस्ता में डालकर इसको किस प्रकार से दवा बनाते हैं आपको दिखा रहे हैं। इस प्रकार से फिटकरी के भस्म तैयार कर लेंगे दोस्तों। फिर इसको किन किन रोगों पर किस प्रकार से काम करता है इसको मैं आपको आगे बता रहा हूँ। ये इस प्रकार से फिर फिटकरी के भस्म को एक किसी भी बर्तन में रख लेंगे और ढक्कन बंद कर देंगे। बंद करने के बाद जो कुछ जैसे भी आपको कभी भी आवश्यकता हो आप इसका उपयोग दवा के रूप में मैं बता रहा हूँ उस प्रकार से करेंगे। जैसे दोस्तों किसी को कफ का रोग है तो इस प्रकार के बतासे ले करके इसमें फिटकरी 1 से 2 रत्ती या अवस्थाओं के अनुसार बुजुर्ग हो या 10 से ज़्यादा वर्ष के हो तो आपको 1 ग्राम के औसतन डाल के इसको ऐसे खिला करके चबा करके खिलाना है खाली पेट में और ठंडे पानी पिलाना है। इससे जो आपके गले में जो कफ रहेगा, फेफड़े में कफ रहेगा, वो फट के अंदर हो जाएगा और इस प्रकार से कफ और खांसी का रोग फिटकरी के भस्म से ठीक होगा। मान लीजिए आप फिटकरी नहीं ले सकते, ये आपको उपलब्ध नहीं है, भस्म नहीं बना सकते, फिटकरी लेने में कहीं दिक्कत है तो इसका मेडिकल में स्फटिक भस्म करके आता है, उससे भी आप ये प्रयोग कर सकते हैं। ये दोस्तों ये खांसी कफ बलगम के लिए हो गया। दूसरा प्रयोग है दोस्तों, अगर किसी को श्वेत प्रदर या रक्त प्रदर हो, खून अधिक बहता हो तो भी इसको इस फार्मूले को आप ऐसी करके खिला सकते हैं। तीसरा है दोस्तों, अगर किसी को दांत में दर्द हो तो इसको ठंडे पानी पे आप घोल दीजिए, फिटकरी के भस्म को घोल दीजिए। उसके बाद उसको कुल्ले कराने से दांत का जो सड़ा भाग है जहाँ दर्द होता है वहाँ पानी गुजर रहता है वो भी ठीक हो जाता है। इस प्रकार के फिटकरी के विभिन्न प्रयोग हैं। अगर दांत में काड़ा वाड़ा लग गया हो तो इससे फिटकरी के जो भस्म है इसको अन्य मंजन में मिला करके ब्रश के साथ इसको घसाई करते हैं। मंजन में ज़्यादा नहीं मिलाना है, बहुत कम मात्रा में मिलाएंगे, जिससे क्या है किसी प्रकार का आपको मसूड़े को नुकसान नहीं होगा। दोस्तों अगर इसको अधिक मात्रा में मंजन में डाल देते हैं तो मसूड़े छिलने का डर रहता है। एकदम अल्प मात्रा में डालिएगा और इसको ब्रश के साथ घिसिएगा, इससे दांत का दर्द दूर हो जाएगा।